हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम बात करेंगे Realme C63 में अगर आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम आती है, लो साउंड आता है या फिर बिल्कुल भी साउंड नहीं आता, तो कैसे आप लोग यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ठीक है, सो फर्स्ट ऑफ ऑल प्लीज़ सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकॉन। जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है आपके इस मॉडल में तो सबसे पहले आपको एक बार अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करना है। हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए। ठीक है, या फिर अगर सॉफ्टवेयर से रिलेटेड बग होगा तो आपको अबाउट डिवाइस पे जाना है और आपको अपने मोबाइल को अपडेट करना है। ठीक है, अपडेट करिएगा, हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए। या फिर अगर किसी गलत एक्टिविटी की वजह से प्रॉब्लम आती है तो आपको एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक करना है। स्क्रॉल डाउन करके बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करें, रीसेट फ़ोन पे क्लिक करें और सिंपल आपको जो सेकंड ऑप्शन मिलता है रीसेट ऑल सेटिंग्स का, इस पर क्लिक करके आपको अपने मोबाइल की जो सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करना है। ठीक है, इसमें होगा क्या, जो भी गलत एक्टिविटी की वजह से आपको प्रॉब्लम आ रही थी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आपकी प्रॉब्लम भी सॉर्ट आउट हो जाएगी। इसमें आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, तो आपको निश्चिंत रहना है। ठीक है, टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।